हेलो दोस्त। मैं जा रहा था गांव, बोरी लोड कर जा रहा था। यहाँ 2 ट्रक फंसे हुए हैं। चलो इससे निकालने की कोशिश करते हैं। ओह नो, हमारा भी गाड़ी फंस चुकी है, तो दूसरी गाड़ी लाएंगे हम। ये लेके आगे था, इनसे निकाल लिए हमने, तो फिर मिलते हैं। हेलो दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन करें ज़रूर। ओह नो यार, टायर फट गया क्या।